नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी दोस्तों की स्वागत है। दोस्तों ये देख रहे हैं सनी का ग्रेडर है। इसका ग्रेडर के हम पूरा ये दिखाने जा रहे हैं आप लोगों को। देखिए इसमें कितनी पावर लगी हुई है, इसकी देखिए ब्लेड कैसी है, ये सब इसके बारे में आज आपको हम बताएंगे इस वीडियो में। आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं। देखिए सनी का ग्रेडर आई है अभी हमारे कंपनी में वर्क के लिए। इसको ग्रेडर को आज हम वीडियो में यही सब दिखाएँगे दोस्तों।